पिछले 24 घंटे में पुलिस कस्टडी से भागने के दौरान दुष्कर्म के दो आरोपी ढेर हो चुके हैं। पहली घटना गुवाहाटी के पास गढ़चौक इलाके में हुई। यहां गाड़ीगांव में हुए गैंग रेप का आरोपी बिकी अली मारा गया है। बिकी पुलिस की पिस्तौल छीनकर भागने के दौरान मारा गया। वहीं उदालगुड़ी जिले के माजबाट में भी राजेश मुंडा नामक अन्य एक आरोपी मारा गया है। इस बात की पुष्टि लॉ एंड ऑर्डर के स्पेशल डीजी जीपी सिंह ने की। যোৱাকালি আমার গাড়িগাঁও যেটো ঘটনা হয়েছিল এইটো বিকি আলীক এরেস্ট করা হয়েছিল। এরেস্ট করার পিছত তেওঁ রাতি যেতিয়া স্থান দেখাবলৈ লৈ যোৱা হয়েছিল সেইটো সময়ত তেওঁ পলাবলৈ চেষ্টা কৰিছিল। তেওঁক ধৰিবলৈ পুলিশ যথেষ্ট চেষ্টা কৰিছে কিন্তু চেষ্টা থাকিলেও পলাবলৈ সক্ষম হয়েছিল। সেইটোত পুলিশে গুলিয়াগুলি কৰিব লগা হ'ল যিটোকে তেওঁক পলোৱাৰ পৰা ৰক্ষা কৰিব পাৰে। পিছত মেডিকেলত লৈ যোৱাৰ পিছত তেওঁক ডেড ডিক্লেয়াৰ কৰা হ'ল। এনেকুৱা এটা ঘটনা যোৱাকালি ওদালগুৰিতো হৈছে য'ত এটা 8 বছৰীয়া বালিকাৰ ঘৰখন কৰা হৈছিলে। তাতো এই যে যিজন ঘৰখন কৰিছিলে তেওঁ পলাবলৈ চেষ্টা কৰোঁতে ওদালগুৰি পুলিচৰ লগত গুলিয়াগুলি হ'ল। সেইটোত তেওঁৰো মৃত্যু হৈছে। হস্পিটেলত গৈ মৃত্যু ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে। আমাৰ অপৰাধৰ বিৰুদ্ধে যিটো আমাৰ এটা অভিযান সেইটো অব্যাহত আছে আৰু আমি ভাবোঁ যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়ৰ নিৰ্দেশ মতে যেনেকৈ আমি এটা ষ্ট্ৰং ষ্টেণ্ড লৈছোঁ এগেইনষ্ট অল কাইণ্ডছ অফ অৰ্গেনাইজড ক্ৰাইম আৰু বিশেষভাৱে যিটো আমি ড্ৰাগছ আৰু বালিকা আৰু মহিলাৰ নিৰাপত্তাৰ বিষয়ে আমি যিখিনি পদক্ষেপ লৈছোঁ এইটো আমাৰ নিশ্চয় আমাৰ আৰক্ষীয়ে এটা সাফল্য অৰ্জন কৰিব আৰু তেনেকুৱা ক্ৰাইম হ্ৰাস পাব। ইয়াত মোৰ এটা ক'ব লগা আছে যে ধৰা পিছত কিছুমান মানুহে যিটো এতিয়া চাৰ্জশ্বিট বহুত বেছি হৈছে কোৰ্টে কনভিকশ্যন কৰি আছে তো ধৰা পিছত তেওঁলোকে পলাবলৈ চেষ্টা কৰে। এই ধৰা পিছত পলাবলৈ চেষ্টা কৰাৰ পৰিৱৰ্তে তেওঁলোকে যদি তেনেকুৱা অপৰাধত জড়িত নহয় সেইটো বেছি ভাল। কাৰণ আমি কাকো এৰাত নাই। যিটো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় আমাক 6-7টা গাইডলাইন্স দিছে তাত চাইল্ড ওমেন সেফটি, ক্রাইম এগেইনস্ট চাইল্ড এন্ড ওমেন, তাৰপিছত ড্রাগস, রাইনো পোচিং, ক্রুড অইল পিলফ্রেজ, টেরোরিজম, তেনেকে কৰি 7টামান আমাক গাইডলাইন্স দিছে। সেইটো আমাৰ জিরো টলারেন্স। और इधर गढ़चौक के गाड़ीगांव में बीती रात पुलिस आरोपी बिकी अली को उसी जगह ले जा रही थी जहां इस घिनौने कांड को अंजाम दिया गया था। इस दौरान आरोपी ने पान बाजार महिला थाने की ओसी ट्विंकल गोस्वामी की पिस्तौल छीनकर भागना चाहा जिसके बाद वह मारा गया। फिलहाल ट्विंकल गोस्वामी जीएमसीएच में इलाजरत है। साथ ही एसीपी भनिता नाथ भी घायल हुई है। ट्विंकल गोस्वामी फर्स्ट ओ सी पान बजार वुमेन्स पुलिस स्टेशन तखेर सू आठुर तलत सू भरी कपूरे थ्रू एंड थ्रू होल दूटा आज मोस्ट प्रबलि गुली तो सीफाली पार हो गल इम्पेक्ट तखेत पड़े पड़ोते तखेर लेफ्ट हाथ फोर आर्म क्या फोर आर्म এব্ৰেশ্যনছ হৈছে মানে ঘাঁহ লাগি অকল ডুব পাইছে। আদাৰৱাইজ তেখেত ষ্টেবল আছে। একো বিশেষ একো প্ৰব্লেম নাই। আমি অবজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে পেইন কেবিনত আজি থোৱা আছে। কালিৰ পৰা ৰাখিছোঁ। আজি ৰিভিউ কৰিম। যদি চব ঠিকে থাকে মে বি হি শ্বি কেন গ' বাই টুমৰ' কাইলৈ যাব পাৰিব। না আৰু কাৰো একো হোৱা নাই। আৰু বিকি আলী এতিয়া আমি মৰ্গত থৈ দিছোঁ। বিকি আলী এটা পাছত আহি পাইছিল ব্ৰড ডেড আৰু তেখেতৰ চেষ্টত ফ্ৰণ্ট চাইডে এটা ইঞ্জুৰি আছিল আৰু পিঠিৰ ফালে 3টা ইঞ্জুৰি আছিল। যেতিয়া লৈ আনিছিলে কেনেকুৱা অৱস্থাত আছিলে তেওঁ? জীৱিত অৱস্থাত তেওঁ জীৱিত অৱস্থাত নাই। হি ৱাজ ব্ৰড ডেড। সেইকাৰণে আমি এতিয়া মৰ্গত থোৱা আছে। পষ্ট মৰ্টেম হ'ব এণ্ড দেন উইল হেণ্ড অভাৰ দ্য বডি। ঠিক আছে ঠিক আছে ঠিক আছে ঠিক আছে এতিয়া ঠিকে আছো অলপ ঠিকে আছো।
अब तक इस मामले में पुलिस 8 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। पुलिस ने आदाबाड़ी के ब्रह्मपुत्र गेस्ट हाउस के मैनेजर अभिजीत मजूमदार को भी अरेस्ट किया है। अभिजीत मजूमदार नामा मैनेजमेंट स्टाफ व्यवस्था ग्रहण उधर विपक्ष पार्टी कांग्रेस ने कोर्ट की दुहाई देते हुए इस एनकाउंटर का विरोध किया है। एनकाउंटर एटा दुटा तीनटा साधारण कथा गए आम बारे बारे आम कांग्रेस फल मानवतार क्षेत्र जो बारे बारे कौ जो सको क्षेत्र एनकाउंटर तो आम भल नपाव है एनकाउंटर करक दुखी सब्यस्त विचार हक कि देशर आईन आदालत की जी पुलिस सको आईन हाथ तुम लय देशर आईन आदालते कि महमान्य आदालत समूह तो बंद हो जाने देश गति करण कि गति थे एट समय निजे जलवा जुए के पुरी पारे गणतंत्र भाबुकि आम जी संविधान नीति नियम तार प्रति बीजेपी सरकार भाबुकि आनी आसे सैया सर्वभारतीय पर्याते हम हक और यार विरुद्ध गणतंत्र मजबूत थकने आन काम हाथ जत लब अराजकता हम राज्य दु चार गुलियाई दिले समस्या समाधान न आईनक आईनर काम दी लगे इतना आईनगत भावे ना ना एने जदि आर्बिट्रेरिली हिटलारी पद्धति मनमानी कर समस्या निर्मूल समाधान न समस्या आज आम लक्ष्य करूँ जो किसान गुलिये हत्या कर पीछे समस्या तो बढ़ी आसे अपराधिक आईनगत भावे दमन कर लगे। दूसरी ओर सत्ताधारी पार्टी के विधायकों ने अपराधियों के खिलाफ पुलिस के कदम की सराहना की है। बारे बारे इतना एनकाउंटर समालोचना एनकाउंटर क्यों सपोर्ट नक पुलिस आईनर भर थे आईनर काम लगे कि आईनर भर काम करोते क्या रेपिस्ट एजर गात गुली एट लगिले आम रेप कर छीजी हो कम ने रेप कर मानुजर हो कम आम सदन एट कथा चाह लगे हुएडार सिम्पेथी तो आम कत देखाई आज कोनोबाय मणिपुरर म्यानमारर पुरा बा तार कोनोबाय खन जागार पुरा 3 केजी हिरोइन लय आहिसे हिरोइन लय आहुते किबा कारणत पुलिसर लगत एनकाउंटर होल मानुजने गुली खाले किन्तु आपुनालोके चिंता करक सेइ 3 केजी हिरोइन जदि आनि बजारत बिक्री करि दिबो पारिले हेतेन इट वुड हेव किल 2000 यंग स्टुडेंट्स एतु नाभाबिबो जे कोनोबाय जन ड्रग्स पेडलार माइनोरिटी मानु होल बुलिए गुलिया दिया माने माइनोरिटी अपमान करा नुबुझाय कारण सेइ मानुजने आनि आहि 2000 माइनोरिटी नतुन युवकके हिरोइन बिक्री करिले। गाड़ीगांव के स्थानीय लोगों ने भी पुलिस के एनकाउंटर को सही ठहराया है। स्थानीय व्यक्ति हिसाब से यारे मैं ये घटना तो मैंने तीव्र गरीहना जगह जीतु मैंने ये घटना घटी मैं छाली जनों बहुत कम बयस शुना पासी भल कथा नारे मजदूर जो कल जी घटना घटिल पुलिस हेरी हल सोने क्षेत्र पुलिस सहारे जाना धन्यवाद जनाव नेक्स्ट टाइम जो इनको घटना नीटर प्रति और जो हेरी हक सचेतन हक सजाग हक सबे सीटे विचार बाकी चार जिक पलतक होकजन जो अति शीघ्र करायत्त करे सीटर कारण आम आसो तक जीवन जी क्या सहयोग सहयोगता जो लगे ये आसो आम स्थानीय नागरिक हिसाब से अंचलबी तो आम सबे लज्जाकृत हमे इनका घटना दुन जो नोटे आम आशा करूँ सीटर कारण और विशेष तो कब नो आम जी नक इनका घटना जो नेक्स्ट टाइम नए ये आशा कर बर्तमान पुलिस भूमिका आम सन्तुष्ट है और बाकी कईजनको जो अति शीघ्र करायत्त करे सीटे आम आशा करखेर तार आम आखिरी कबले ऊल्सो चार अभिजुक्त आसेक कायत्त लगे और उचित शास्ति प्रदान कर लगे और एने जघन्य घटना जन पुनराबृत्ति जन नए आगते तो घटना घटना है जाना मत घटना है कि नतुनक नतुन नतुन से कि अनगत दिन और जन नए आम प्रशासनक धन्यवाद जानसो जो दुखी तो शास्ति दियक आरक्षी जनेक हम आम तो कब नो आरक्षी निजर तदम तो निजे इतना पलाय पलाये गुली बहन करें तो मृत्यु हल मैं शुना पाल मृत्यु हल जगह कि घटना जघन्य घटना जन पुनराबृत्ति जन नए
সেইখিনি মই আৰক্ষী বাহনক কঠোৰ হ'বলৈ আহ্বান জনালোঁ। অসম আৰক্ষীয়ে যিটো মানে ভাল প্ৰচেষ্টা কৰি কিনে সিহঁতক ধৰাৰ যিটো চেষ্টাটো কৰি আছে সেইটো সদায় মানে সঁহাৰি জনাইছোঁ, কাৰণ এইবিলাক জঘন্য কাণ্ড, মানুহৰ মনোবৃত্তিটো ইমান বেয়া হ'ব নালাগে। হা, ছোৱালী এজনী ধৰ্ষণ কৰাটো বহুত ডাঙৰ কথা হয়তো, মানুহ বেয়া শিক্ষাটো ল'ব নালাগে, সদায় ভাল। সেইকাৰণে মানে মই সেইটোৱে বিচাৰি আছোঁ যে আমাৰ আৰক্ষীয়ে বাকী যিমানখিনি আছে সিহঁতকো ধৰি কেনে, বাকী চাৰিটা যি আছে সিহঁতক ধৰি কেনে কঠোৰ শাস্তিটো দিয়াটো মই সেইটোৱে বিচাৰোঁ।